الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله باب قول الله تعالى إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين وفي الصحيح عن ابن المسيب عن أبيه قال لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده عبد الله بن أبي أمية وأبو جهل فقال له يا عمي قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله فقال له أترغب عن ملة عبد المطلب فأعاد عليه النبي صلى الله عليه وسلم فأعاد فكان آخر ما قال هو على ملة عبد المطلب وأبى أن يقول لا إله إلا الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأستغفرن لك ما لم أنه عنك فأنزل الله عز وجل ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى وأنزل الله في أبي طالب إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. گرامی قدر سامعین، اللہ تعالیٰ مجھ پر اور آپ سب پر اپنا فضل و کرم فرمائے اور ہر طرح کے شر و بلا سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کتاب التوحید میں یہ باب قائم کیا ہے، باب قول اللہ تعالی انک لا تہدی من احببت. اللہ تعالی کے اس قول کے بیان میں، اللہ تعالی کا یہ قول توحید سے کس طرح متعلق ہے اور اس کی تفسیر کیا ہے، اس کی وضاحت کیا ہے، انک لا تہدی من احببت، جو یہ اللہ کا قول ہے، اس کے بیان میں اس باب کو قائم کیا ہے. کیا معنی ہے انک لا تہدی من احببت؟ یہ سورہ قصص کی آیت ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا انک لا تہدی من احببت، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس کو ہدایت نہیں دے سکتے جس سے آپ نے محبت کیا، جس سے آپ محبت رکھتے ہیں اور جسے آپ چاہیں کہ وہ ہدایت کی راہ پر آ جائے. صرف آپ کے محبت کرنے کی وجہ سے آپ اس کے دل میں ہدایت نہیں ڈال سکتے. دل میں ہدایت کا ڈالنا یہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے، اس کا اختیار اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. آپ کسی کو ہدایت پہ ڈال دیں، کسی کو جنتی بنا دیں، کسی کو جہنم سے نکال لیں، یہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے. انک لا تہدی، لا حرف انکار ہے، اللہ تعالیٰ نے انکار کر دیا صاف صاف کہ یہ آپ کے اختیار سے باہر کی چیز ہے. آپ جس سے محبت کریں اس کو ہدایت کی راہ پر چلا دیں، یہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے. انک لا تہدی من احبب ولکن اللہ یہدی من یشاء، لیکن یہ کس کے اختیار میں ہے؟ اللہ کے اختیار میں ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے ہدایت دے اور جسے چاہے ہدایت سے محروم کرے، یہ اللہ کا اختیار ہے. اے اللہ کے رسول، یہ آپ کا اختیار نہیں ہے. وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ، اور اللہ تعالیٰ ہی ان لوگوں کے بارے میں خوب اچھی طرح جانتا ہے کہ کون ہدایت کے حقدار ہیں، کون ہدایت پر چلنے کے لائق ہیں. تو علم اور قدرت، علم کامل اور قدرت کاملہ، یہ دونوں اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. تو اس میں، اس باب کو قائم کر کے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو سارے جہانوں کے لیے رحمت ہیں اور جن کو اللہ تعالیٰ نے اتنے بڑے مرتبے سے نوازا، جب وہ نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں، جب وہ اپنی خواہش، اپنی مرضی اور اپنی چاہت سے اور اپنی محبت سے کسی کے دل میں ہدایت نہیں ڈال سکتے، کسی کو جنتی نہیں بنا سکتے، کسی کو جہنم سے نہیں نکال سکتے، اپنی مرضی اور اپنی خواہش ایسا نہیں کر سکتے، یہ اللہ کے اختیار میں ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ آپ کی امتیوں میں سے جن لوگوں کو یہ اختیار دے دیا گیا ہے، بعض کلمہ پڑھنے والے لوگوں نے جس طرح سے اولیاء کو، صالحین کو، شہداء کو یہ مقام دے دیا ہے کہ وہ لوگ چاہیں جسے ہدایت دیں، جس کے دل میں چاہیں ہدایت ڈال دیں، جس کو چاہیں جنتی بنا دیں، جس کو چاہیں جہنمی بنا دیں، جو بعض لوگوں نے یہ عقیدہ رکھا ہوا ہے،
उस अकीदे पर कुल्हाड़ी चलाना चाहते हैं, उस अकीदे की गलती को वाजह करना चाहते हैं शेखुल इस्लाम, इसलिए उन्होंने ये आयत पेश की और इस आयत का शान नुजूल बताया सही बुखारी की रिवायत के जरिए से। तो गोया इस आयत के जरिए से साफ इस बात का रद्द हो जाता है कि औलिया और सालहीन को नफा जरर का कोई इख्तियार नहीं है। नफा जरर का इख्तियार, हिदायत देने का इख्तियार, जन्नती बनाने का इख्तियार ये अल्लाह ताला के हाथ में है। जो लोग कहते हैं कि मरने के बाद भी वो जिस पर तवज्जो कर दे और नजरे करम कर दे तो बस वो जन्नती हो जाएगा, तो ये सब फजूल बातें हैं। करामत वगैरह के जरिए से ऐसा किसी को हासिल नहीं हो सकता है। इसका बुतलान इस बाब के जरिए वाज़ेह है और ये कि हिदायत तौफीक अल्लाह ही के हाथ में है और इल्म कामिल और हिकमत कामिला और कुदरत कामिला ये अल्लाह के ही के पास है और गैरुल्लाह से ताल्लुक रखना बातिल है। उसके बाद में हदीस पढ़ लेते हैं जो कि सईद इब्न मुसैब अपने वालिद से रिवायत करते हैं। सईद इब्न मुसैब रहमहुल्लाह ये ताबईन में से मशहूर आलिम और फकीह हैं और ये अपने वालिद मुसैब से रिवायत करते हैं जो कि सहाबी हैं और जिनकी वफात उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत में हुई है। वो कहते हैं इनके वालिद कि जब अबू तालिब की वफात का वक्त आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास पहुंचे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अबू तालिब के पास पहुंचे उनकी वफात के वक्त में तो उनके पास अब्दुल्लाह इब्न अबी उमैया और अबू जहल ये कुफार के दो सरदार बैठे हुए थे। अब्दुल्लाह बिन अबी उमैया और अबू जहल ये कुफार मक्का के दो सरदार भी अबू तालिब के पास बैठे हुए थे। तो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तालिब से कहा या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, ए चचा आप ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लीजिए, कलिमतन उहाज्जु लका बिहा इंदल्लाह, ये वो कलिमा है ला इलाहा इल्लल्लाह का कलिमा, कलिमे तौहीद जिसमें अल्लाह के सिवा तमाम माबूदों की नफी की जाती है और एक अल्लाह के मुस्तहिक़े इबादत होने का और माबूदे बरहक होने का इकरार किया जाता है, इस कलिमे का आप इकरार कर लीजिए और इसको मैं अल्लाह के पास हुज्जत बनाऊंगा, अल्लाह के पास दलील बनाऊंगा कि मेरे चचा ने इस कलिमे को पढ़ लिया था, कलिमे तौहीद को, अब उन्हें जन्नत मिलना चाहिए क्योंकि जन्नत की ये कुंजी है और जो शख्स जिस शख्स का खातिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर होगा, मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्ना, जो शख्स की आखिरी बात मरने से पहले जो इस कलिमा के इकरार पर मरता है तो जन्नत में जाएगा। तो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि आप इसका इकरार कर लीजिए, आप ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लीजिए, यह सही बुखारी की हदीस है। तो उन दो सरदारों ने काफिरों के जो बैठे हुए थे उन्होंने कहा क्या आप अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब का दीन छोड़ देंगे, अतरगबु अन मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब का दीन छोड़ देंगे। अल्लाहु अकबर, तमाम बातिल परस्तों का सबसे बड़ा फितना और सबसे बड़ी रुकावट हक को कबूल करने के राह में कि बाप दादा का रास्ता छूट जाएगा, बाप दादा गुमराही पे हूं, बाप दादा आपके रास्ते पे हूं, बाप दादा गलत रास्ते पर हूं, नुकसानदेह रास्ते पर हूं, तब भी आदमी बाप दादा के रास्ते पे चलेगा, या बाप दादा के रास्ते में अगर गलती है, कोताही है, कमी है, नुकसान है, जरर है, तो आदमी उसको छोड़ करके उस रास्ते को अपनाएगा जिसमें नफा है, फायदा है और जिसमें तरक्की है, जिसमें आगे बढ़ना है, उसको अपनाएगा। तो हमेशा कुफार का और अहले बातिल का सबसे बड़ा हीला और सबसे बड़ा माने और सबसे बड़ी रुकावट तकलीद रही है। तकलीद की वजह से वो हक को कबूल नहीं करते, बाप दादे के तरीके को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होते, इसलिए हक को कबूल नहीं करते। तो यही शुबहा उन लोगों ने भी पेश किया, अरे बाप दादा का रास्ता छोड़ दोगे, और इस शुबहा का असर भी हुआ। अल्लाह हम सबको महफूज रखे इस तकलीद बातिल से, अल्लाह हम सबको महफूज रखे, इस शुबहा का असर भी हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर अपनी बात कही कि चचा ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लीजिए, लेकिन उन दोनों ने फिर अपनी बात दोहराई और कहा
कि आप अब्दुल मुत्तलिब का दीन छोड़ देंगे? आखिर बात जिस पर उनकी वफात हुई, उन्होंने कहा कि वो अब्दुल मुत्तलिब के दीन पे मरते हैं, हुआ अला मिल्लते अब्दुल मुत्तलिब। देखें रावी को ये बात कितनी बुरी लगी। रावी ऐसा भी कह सकता था कि अबू तालिब ने कहा कि मैं अपने बाप के दीन पे मरता हूं। हिकायत कहते हैं नकले कुफ्र, कुफ्र नबाशत, कुफ्र को नकल करना, कुफ्र की हिकायत और कुफ्र को बयान करना है, कुफ्र नहीं है। लेकिन चूंकि कुफरिया कलिमा है, इसलिए रावी ने अना कह करके मैं मुत्तलिब के, अब्दुल मुत्तलिब के दीन पे मरता हूं यह कहना पसंद नहीं किया, बल्कि उसको इस तरह कहा कि अबू तालिब ने कहा कि वो अब्दुल मुत्तलिब के दीन पे मरते हैं। अल्लाह अकबर। ये बारीकी अल्फाज के इस्तेमाल में और जबान की हिफाजत, और खुसूसन तौहीद और कुफर का जहां मसला हो, कलमे कुफर को नकल करने के मामले में एक मुसलमान किस कदर मुहतात होता है। तो उन्होंने कहा कि अबू तालिब ने कहा कि वो अब्दुल मुत्तलिब के दीन पे मरते हैं, और अबू तालिब ने ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करने से इनकार कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चूंकि अबू तालिब ने बहुत साथ दिया था, बड़ी मदद की थी, पूरे मक्का वालों से दुश्मनी मोल ले ली थी उन्होंने अपने भतीजे की वजह से, ये सारी चीजों का ख्याल रख के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मैं आपके लिए लास्तगफिरन्ना लका मालम उन्हा अन्ह, मैं आपके लिए अल्लाह ताला से बख्शिश की दुआ मांगूंगा जब तक अल्लाह ताला की तरफ से रोक ना दिया जाए। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोया तवक्को थी, उम्मीद थी कि मुझे रोक दिया जाए। कुफार के लिए, मुशरिकीन के लिए, जिन्होंने कलमे तौहीद का इकरार ना किया हो, उनके लिए मगफिरत की दुआ करना गोया ये आसान बात नहीं है, दुआ में तजावुज है, इसका हक नहीं है किसी को दुआ करने का। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगरचे हमदर्दी में कहा कि मैं मगफिरत तलब करूंगा, लेकिन आपने इस तवक्को की बिना पर कि शायद रोक दिया जाए, आपने कहा कि जब तक मुझे रोक ना दिया जाए तब तक मैं उनके लिए मगफिरत की दुआ करूंगा। चुनांचे अल्लाह ताला ने इससे रोक दिया। अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमा दी, मा कान लिन्नबी वल्लज़ीन आमनू अन यस्तगफिरू लिल्मुशरिकीन वलौ कानू उली क़ुर्बा मिन बाद मा तबय्यना लहुम अन्नहुम असहाबुल जहीम। ना नबी के लिए ये बात मुनासिब है और न ही ईमान वालों के लिए ये बात दुरुस्त है कि वो मुशरिकों के लिए बख्शिश की दुआ करें, मगफरत की दुआ करें, अगर चेकी वो कितने ही करीबी रिश्तेदार क्यों ना हों, जबकि उनके सामने ये बात खुलकर वाजे हो चुकी है कि अल्लाह ताला ने इनके लिए जहन्नम का फैसला कर दिया है, अल्लाह ने उनको जहन्नमी करार दे दिया है। तो जब अल्लाह ताला ने इस चीज का फैसला कर दिया है तो अल्लाह के फैसले के खिलाफ जाकर के अल्लाह से मांगना, अल्लाह से सवाल करना, ये अहले ईमान के लिए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जायज नहीं है। और ऐसे ही उसी मौके पर अल्लाह ताला ने यह आयत अबू तालिब के बारे में उतारी, इन्नक ला तहदी मन अहबबत वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, कि आप जिसे चाहें, आप जिससे मोहब्बत करें उसके दिल में हिदायत नहीं डाल सकते, अल्लाह ताला ही जिसे चाहता है उसके दिल में हिदायत डालता है, और अल्लाह ताला ही इस बात का खूब इल्म रखता है कि किसको हिदायत मिलनी चाहिए और किसको हिदायत से महरूम होना चाहिए। तो बहरहाल ये आयत और ये हदीस तौहीद को समझाने के लिए अपने आप में बहुत वाज़ह है कि किस तरह से हिदायत का इख्तियार और नफ़ो ज़र्र का इख्तियार सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, अल्लाह के अलावा किसी के हाथ में ये नहीं है। इसलिए हमें अल्लाह ही से सवाल करना चाहिए, अल्लाह ही से मांगना चाहिए, अल्लाह ही से दुआ करना चाहिए, और अल्लाह को छोड़कर औलिया और सालहीन की इबादत के जो रास्ते बनाए हुए हैं और लोगों ने जो बहाने बनाए हुए हैं और जो कब्रों और मज़ारात पे जा करके जो लोग गैरुल्लाह से दुआएं मांगते हैं, उन्हें तौबा करना चाहिए और सही तौहीद को कबूल करना चाहिए। वल्लाहु ताला आलम, वसल्लल्लाहु अला नबीना वसल्लम, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।